कछुआ जंगल में एक पेड़ के नीचे बैठकर अपने हाथों से मिठाई बना रहा था। वह बहुत खुश था क्योंकि उसने सोचा था कि वह सब दोस्तों को बुलाकर मिठाई खिलाएगा। तभी लोमड़ी आई। उसने मिठाई की खुशबू सूंघ ली थी। लोमड़ी बोली, कछुए भाई, कितनी अच्छी खुशबू है, क्या मैं भी खा सकती हूँ? कछुआ बोला, हाँ क्यों नहीं, तुम मेरी पहली मेहमान हो। लोमड़ी ने एक मिठाई खाई, फिर दूसरी, फिर तीसरी। जब तक कछुआ पानी भरने गया, वो सारी मिठाई चुपचाप खा गई और भाग गई। जब कछुआ वापस आया, मिठाई गायब थी। वह उदास होकर बैठ गया। कबूतर ने ये सब देखा और जंगल के सारे जानवरों को बुला लिया। सबने मिलकर लोमड़ी को पकड़ा। लोमड़ी शर्मिंदा हुई और बोली, माफ कर दो, अब मैं कभी किसी की मेहनत नहीं चुराऊंगी। कछुआ मुस्कुराया और बोला, दोस्ती का मतलब होता है भरोसा और भरोसे का मतलब होता है ईमानदारी।